Okay, so we shall start with the exercise question. Page 164, question number 1. What are the various public health measures which you would suggest as a safeguard against infectious diseases? Public health measure, that is the personal and community hygiene. The community hygiene includes, that is, the safe disposal of waste, clean air and clean drinking water to be available. The surrounding should be safe, and in case of any epidemic or in case of any disease, the proper care should be taken, vaccination program should be given. All these are public health measures. Question number 2. In which way has the study of biology helped to control the infectious disease? Infectious disease, as the name indicates, it is because of the infection of certain kind of microbes. So earlier they were thought that these diseases are because of the bad air, or it is because of some reason or other. कोई उसको गॉडली प्रकोप मानता था, ठीक है, और कोई कुछ मानता था, कुछ उसको गंदी हवा का इफेक्ट मानता था एंड ऑल. When biology came in and it started studying, it came to know that the most of these diseases are because of the infections of the various kind of pathogens. The pathogens are largely categorized into virus, bacteria, fungi, protozoa and helminthic. And then with their study we came to know that what are the common mode of spread of the diseases, how they pass from one person to another person, what are the practices which should be followed in order to avoid the infection of these diseases. The vector borne diseases are there, then how to control the vector and all. So this is how we have controlled number of diseases. Beside this, we have even made vaccination, vaccines, which is artificially increase the immunity of a person by giving the weakened dose of the pathogens, so that our body, when come in contact with them, they started making antibodies again there. So these all are because of the study of biology. Before that, it was simply people used to think that it is because of the punishment, or it used to be effect of some evil spirit, or it used to be the effect of some bile and a black bile or something other. Like, many people had different type of thoughts. But biology helped us to resolve all these problems, and we came to know that how the diseases are caused, how the diseases spread, how we can control them, how we can make and vaccines against them, and how these diseases can be checked. Question number 3. How does the transmission of each of the following disease take place? Amoebiasis. Amoebiasis is the disease which is caused by the amoebic dissect. Entamoeba histolytica. Entamoeba histolytica enters in our body by the contaminated water mainly. When the people just take any water from any source, especially from the rivers and ponds where fecal matter used to be discharged, where the sewage water used to be discharged. So untreated water is one of the major reason, and this can be prevented only if the water that we drink, if we take it properly purified or processed. Malaria is spread. Transmission of the malaria is by the bite of female mosquitoes, female Anopheles mosquito. Female Anopheles mosquito need our blood in order to rear their eggs. And for that they bite us and they take our blood. And in the RBC of our blood, their eggs that are grown. So that is why they are taking this, and during this course they are entering the sporozoites of malarial parasite into our body. Ascariasis by contaminated food, especially the food which are growing under the soil, or those fruits which are touching the ground, since this is actually a disease which is
which is infecting the human intestine, and its spores or its eggs comes out through the fecal matter. And when the fecal matter is used as a manure, or it is the way the people used to dispose of their fecal matter into the fields, and there some fruits or vegetable used to grow. So these spores or the eggs used to stick into these fruits and vegetables, and from there it used to enter in our body. In the olden time, especially in the places like in Rajasthan, where we used to have a practice of using the step wells, when these ladies and the people who used to fetch water, they used to go through these fields, where in the previous 2, 3, 4, 5 days back, somebody must have discharged the fecal matter, and the spores may be present there, and those spores may stick into their feet. Bare feet they used to walk, and then they used to go into the step well or into the other well. They used to wash their legs, and that water used to go back into the drinking water added. And when that same water is fetched by them and brought to home, so this Escherichia eggs and the spores used to come. चलिए निमोनिया की बात करते हैं. निमोनिया कौन कर रहा है? निमोनिया पैथोजन ऑफ द निमोनिया बोलो भाई. निमोनिया का पैथोजन है डिप्लोकोकस और डिप्लोकोकस निमोनिया. तो ये कहाँ से आएगा? बाय द कॉन्टामिनेटेड फूड एंड वाटर. निमोनिया तो सांस की बीमारी है. फिर द कॉफ, स्पूटम एंड द स्नीज एंड उनसे जो है ये आ गया. नाउ व्हाट आर द मेजर दैट वुड यू टेक टू प्रिवेंट द वाटर बॉर्न डिजीजेस? तो पानी हमको किसी भी जगह का पीना नहीं है. वी शुड यूज ओनली द व्हाट यू कॉल प्योरीफाइड वाटर, द प्रोसेस्ड वाटर विच इज प्रॉपरली क्लेंट एंड if it is not possible, then we should boil the water and then consume it. ठीक है, boil करें उसको, फिर ठंडा करें, फिर पिए. और otherwise waterborne diseases will be very common. Discuss with your teacher what does the suitable gene means in context with the DNA vaccine. Okay. Vaccine, as we know, is produced when our body can identify the foreign genes. Foreign protein, the protein found in that pathogen, and that protein is known as antigen protein. Now, previously what we used to do is, we used to take the pathogens, we used to weaken them. हम उनको घायल कर देते थे मोर्टार पेस्टल के अंदर, अच्छे से पीस देते थे. बट मोर्टार पेस्टल में पीसने से बैक्टीरिया वगैरह मरते नहीं हैं. सम ऑफ देम कैन स्टिल रिमेन अलाइव, एंड व्हेन दे गेट द सूटेबल कंडीशन इन आवर बॉडी, दे यूज टू गेट एक्टिवेटेड एंड दे यूज टू कॉज डिजीज. द नंबर ऑफ टाइम इट यूज टू लीड टू द डिजीज. नाउ व्हाट वी डिड, नाउ वी हैव स्टार्टेड यूजिंग ए नोबल स्ट्रेटजी. We have identified that particular protein which is called antigen protein of the pathogen, and then we find out that where this antigen protein is made, that is which gene. वो जो gene है जो antigen protein को बना रहा है, that gene will be cut separated from there, from the pathogen, and that is added into some of the vector, maybe Escherichia coli, maybe yeast, maybe something else, and then they are cultured in the medium, so they will produce that particular type of proteins, and those proteins are filtered and they are used as vaccine. So since our body is recognizing only the protein, not the bacteria, pure bacteria ko nahi recognize karti hai, usko to protein se matlab hai. So you give that protein from outer source. So the gene which is responsible for making antigen protein is called suitable gene. Theek hai, gene which is responsible for making antigen protein. Question number 6, name the primary and secondary lymphoid organs. Primary lymphoid organ BNT, that is bone marrow and thymus, and secondary lymphoid organ humne bahut sare padhe the, jo lymph nodes the, wo pair patches the, wo tonsils the, wo kya kehte hain, wo
appendix there and other places where these pathogens where these antigens accumulates, and they wait for the pathogens to come and they kill. And then MALT, MALT is also one of the way of preventing. Okay, the following are the well known abbreviations which have been used in this chapter. Expand each one of them in the full form. MALT, mucosal associated lymphoid tissue. Mucosal associated lymphoid tissue are those tissue where the mucus is secreted and they are preventing us from the foreign bodies, theek hai, which are found in the reproductive organ, which is found in the intestine and which stomach, and which are found in the other places where the mucus is there. MALT, you can see where it is written. Control F, और यहाँ पे लिखते हैं MALT और मारते हैं एंटर. एक बार और मारते हैं नेक्स्ट प्रीवियस एरा. तो देर आर लिम्फोइड टिश्यू ऑल्सो लोकेटेड विद इन द लाइनिंग ऑफ मेजर ट्रैक्ट, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में, यूरिनोजेनाइटल ट्रैक्ट में. Called mucosal associated lymphoid tissue, and they constitute 50% of the lymphoid tissue of a human body. Understood? So, iske andar CMI kya hai? Cell mediated immunity. That is, whenever any foreign body, foreign organ is introduced into our body, then our body's immunity will resist against those cellular component. It may be an organ like kidney, cornea. इट मे बी ऑर्गन लाइक एनी थिंग एल्स, ठीक है. तो वो किडनी के कोई लीवर का टुकड़ा लेता है, कुछ और ले लेते हैं, सो इट विल वर्क अगेंस्ट देम. एड्स, अक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, इट इज एक्चुअली अक्वायर्ड डेफिशिएंसी ऑफ इम्यूनिटी, ठीक है, विच इज़ बिकॉज ऑफ सर्टन वायरस कॉल्ड HIV, एंड दिस HIV गो एंड इनवेड आवर WBCs एंड लिम्फोइड सेल्स, एंड दे आर मिनिमाइजिंग देयर नंबर. टी सेल्स को डैमेज कर देते हैं, सो और मेमोरी जो है ऑफ द ऑफ दिस दिस काइंड ऑफ एंटीबॉडीज दैट विल डिक्रीज, एंड द सेकेंड दैट इज एनामिस्टिक रिस्पॉन्स जो होता है वो फिर ज़्यादा टाइम लेगा. नाको क्या है? नेशनल एड्स कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन. ओके, तो ये एक NGO है, जो NGO तो नहीं है, ये इट इज़ नॉट NGO, देखते हैं. नाको, NACO प्रीवियस एरा. नेशनल एड्स कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन एंड अदर नॉर्मन, ये तो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, एंड फिर अदर नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, ये मिल करके जो है एड्स को कंट्रोल करने के लिए पीपल, उनको गाइडलाइंस देगी और उनको समझाएगी, एंड दे विल डिस्ट्रीब्यूट फ्री कॉन्डोम एंड दे विल हेल्प देम टू कैरी देयर टेस्ट एंड ऑल, एंड एडुकेट द पुअर पीपल, स्पेशली ऑन दोज पीपल हु आर इन द ब्रोथल प्लेस हाउसेज एंड द सेक्स वर्कर्स एंड ऑल, ठीक है. डिफ्रेंशिएट बिटवीन इननेट एंड अक्वायर्ड इम्यूनिटी, ये मैंने टेबल बना दी थी, आपको याद हो. इननेट इम्यूनिटी विच इज़ फाउंड सिंस बर्थ, अक्वायर्ड इम्यूनिटी विच इज़ डेवलप्ड इन आवर बॉडी ओनली आफ्टर द एक्सपोजर ऑफ आवर बॉडी टू द पर्टिकुलर पैथोजन. इननेट इम्यूनिटी इज नॉन स्पेसिफिक, अक्वायर्ड इम्यूनिटी इज स्पेसिफिक. इननेट इम्यूनिटी जो है वो फोर लाइन ऑफ डिफेंस से काम कर रहा है, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी, क्वार्टनरी. अक्वायर्ड इम्यूनिटी इज बिकॉज ऑफ द आइदर एंटीबॉडीज और बाय सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी, ठीक है. और इननेट इम्यूनिटी हमेशा रहेगी पैदाइश से मरने तक. अक्वायर्ड इम्यूनिटी बना करके बॉडी कुछ टाइम तक रख सकती है. नाउ इट डिफर्स फ्रॉम डिजीज टू डिजीज. फॉर सम डिजीज वंस इट इज मेड इट विल बी लाइंग लाइफ लॉन्ग. फॉर सम डिजीज इट मे बी फॉर ओनली अ वीक. तो ये डिपेंड करता है. एक्टिव एंड पैसिव इम्यूनिटी, एक्टिव इम्यूनिटी वेयर आवर बॉडी इटसेल्फ विल मेक इम्यूनिटी अगेंस्ट अ पैथोजन, ठीक है. पैसिव इम्यूनिटी वेयर आवर बॉडी फेल टू मेक एन इम्यूनिटी अगेंस्ट अ पर्टिकुलर डिजीज. इन दैट केस वी टेक सम रेडीमेड सीरम और एंटीबॉडीज, देन इट इज कॉल्ड पैसिव इम्यूनिटी. लाइक ऑल द काइंड, डिफरेंट काइंड ऑफ एंटीबायोटिक्स, ठीक है,
और एंटी स्नेक बाइट सीरम और एंटी टेटनस सीरम, तो ये सब जो है हम बाहर से बना के लाते हैं एंड वी आर इंट्रोड्यूसिंग इट इनटू आवर बॉडी सिंस आवर बॉडी इज़ नॉट एबल टू मेक देम और दे आर मेकिंग इन अ वेरी माइल्ड क्वांटिटी और इट्स मेकिंग विल टेक लॉन्गर टाइम बाय द टाइम द इफेक्ट मे बी सीवियर और वी मे गेट ग्रेटर डैमेज इन आवर बॉडी. तो दैट इज़ वाई वी हैव टू टेक द पैसिव इम्यूनिटी रेडीमेड इम्यूनिटी फ्रॉम सम एक्सटर्नल सोर्स. ड्रॉ अ वेल लेबल डायग्राम ऑफ एंटीबॉडी मॉलिक्यूल, तो ये बना दीजिए आप एंटीबॉडी, यहाँ पे लिख देता हूँ. ये बहुत अच्छी काम की चीज़ होती है डिजिटल बुक. ओके डी वाई एंटीबॉडी प्रीवियस एरा. ओके टू लॉन्ग चेन एंड टू शॉर्ट चेन, तो H2L2 यहाँ से आप देख लेते हैं, इसका डायग्राम बनाना है. What are the various routes by which the transmission of human immunodeficiency virus take place? HIV enters in our body by many ways, by sharing of contaminated instruments, surgical instruments, by using blades, by blood transfusion from mother to the child, and through the sexual contact between the infected and healthy person. And it can even transmit through the sharing of the needles by the drug addicts. खूब सारे drug addicts को आज से बुलाया गया है. कितने अच्छी बात है, हमारे chapter के साथ साथ में बहुत सारी चीज़ें चल रही होती हैं. ओके क्वेश्चन नंबर 11. What is the mechanism by which the AIDS virus causes deficiency in immune system of infected person? कुछ नहीं, बड़ा सिंपल सा है. एड्स का वायरस हमारी बॉडी में घुस जाता है एंड देन इट्स आरएनए विल चेंज इनटू डीएनए है ना, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज से, एंड देन इट विल एसोसिएट इट्स डीएनए विद आर डीएनए. दिस इज द डीएनए, वायरल डीएनए. नाउ वायरल डीएनए विल बी एसोसिएटेड विद आर डीएनए, देन इट विल मेक नंबर ऑफ आरएनए, ये बना दिए खूब सारे आरएनए, एंड दिस आरएनए विल, सॉरी ये है डीएनए. ओके and then ये इसने आर एन ए बना, एंड मैनी सच आर एन ए विल बी मेड, एंड देन दे विल इन्फेक्ट न्यू टी सेल्स, टी लिम्फोसाइट, एंड टी लिम्फोसाइट्स एज यू नो दे आर रेस्पॉन्सिबल फॉर इम्यूनिटी, वो मेमोरी और वो हमारी बीमारी से रिलेटेड जितने भी रेस्पॉन्स हमको याद रखने थे वो सबको भुला देती है. एंड देन एवरी टाइम विल वेन एवर अ पैथोजन एंटर्स देन आवर बॉडी हैज टू मेक एंटीबॉडीज बाय द टाइम वी मे गेट सिक. क्वेश्चन नंबर 12. हाउ इज कैंसरस सेल्स डिफरेंट फ्रॉम द नॉर्मल सेल्स? कैंसरस सेल्स जो है दैट गो ऑन डिवाइडिंग अननेसेसरली, जरूरत नहीं है तब भी, जबकि नॉर्मल सेल जो है दे डिवाइड ओनली व्हेन इट इज रिक्वायर्ड बाय कॉन्टैक्ट इनिबिशन. दे नो व्हेन दे हैव टू डिवाइड एंड व्हेन दे नीड नॉट टू डिवाइड. व्हाट इज मेंट बाय मेटास्टेसिस? मेटास्टेसिस इज अ केस इन विच द कैंसरस सेल्स स्लॉटेड ऑफ फ्रॉम वन पार्ट टेकन बाय द ब्लड टू द न्यू पार्ट एंड देह वहाँ जा करके वो वापस से डिवाइड करने लगती, दैट स्टेज इज कॉल्ड मेटास्टेसिस, दैट इज द स्प्रेडिंग ऑफ द कैंसर टू द न्यू लोकेशन. लिस्ट द हार्मफुल इफेक्ट ऑफ कॉज्ड बाय अल्कोहल एंड ड्रग. इतने बताएं, खूब बताया हमने कल, ठीक है. अल्कोहल से क्या होगा? अल्कोहल विल लीड टू द ब्लड प्रेशर प्रॉब्लम, अल्कोहल विल स्पॉइल मतलब कॉज डैमेज टू द लीवर, इट विल कॉज डैमेज टू द किडनी, इट विल कॉज सिरोसिस, एंड अल्कोहल का डोज जो है इफ स्टार्टेड एट द अर्ली एज द डोज विल गो ऑन इंक्रीजिंग इन ऑर्डर टू सेटिस्फाई द नीड ऑफ द अल्कोहल एंड इवन ड्रग्स. द पर्सन विल स्टार्ट स्टीलिंग, फिर वो जो है घर को जो है पूरी फाइनेंशियली डिस्ट्रेस कर देता है, वो बच्चों की पढ़ाई का फीस का पैसा एंड टू द टी वीज मनी एंड द इंश्योरेंस मनी एंड ऑल दिस मनी वॉट एवर मनी वाइफ बाय आर हार्ड मीन्स अर्न दैट ऑल मनी इज बीन यूज इन बाइंग अल्कोहल एंड ड्रग एंड द फैमिली पासिस थ्रू द फाइनेंशियल एंड सोशल स्टिग्मा. So that is all leading to the various type of problem. Do you think that the friends can influence one to take alcohol and drug? Of course, वो provocative हो सकते हैं, वो
दोस्ती में आपको बोल सकते हैं, वो व्हेन समवन इज अंडर डिप्रेशन दे मे टेक देम कि ला यार तेरे को एक चीज़ देते हैं फिर तो भूल जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स एंड देर आर सम गुड फ्रेंड्स एंड देर आर सम वेरी गुड फ्रेंड्स एंड दीज आर द वेरी गुड फ्रेंड्स दोज हु वरी अबाउट द फ्रेंड्स पेन एंड देन दे टेक देम टू दिस टाइप ऑफ प्लेसेस एंड दे गिव देम दिस टाइप ऑफ थिंग्स। ये एक सिंगल यूज ऑफ द ड्रग्स कैन ऑल्सो बी डेंजरस एंड देन इट मे बिकम हैबिचुअल, ठीक है। सो वन शुड अवॉइड एंड ऑफकोर्स द फ्रेंड्स हैव गॉट वेरी बिग रोल इन इट। फ्रेंड्स कैन ओनली ब्रिंग देम आउट ऑल्सो एंड फ्रेंड्स कैन ओनली इंडल्ज देम इन टू दिस हैबिट्स ऑल्सो। तो वॉट काइंड ऑफ फ्रेंड्स वी गॉट दैट वी हैव टू बी वेरी केयरफुल। क्वेश्चन 16, वाई इज दैट वन अ पर्सन स्टार्ट टेकिंग एल्कोहल और ड्रग इट इज़ डिफिकल्ट टू गेट रिड ऑफ द हैबिट। तो एडिक्शन हो जाते हैं वो पर्सन को जो है, मतलब थोड़ा थोड़ा ऐसा साइकोलॉजिकल डिपेंडेंस लगता है, अ पर्सन गेट ए फीलिंग दैट ही शुड टेक, हो गया टाइम है ना, और फिर पीपल हैव गॉट द मिस इंटरप्रिटेशन फ्रॉम द वेरियस सोर्सेज दैट चिंता भुलानी है, टेंशन से गेट रिड होना है, तो वन शुड टेक दिस थिंग्स एंड देन स्लोली ही गेट इंडल्जेंट टू दिस थिंग्स। तो आप आना किसी दिन मेरे से डिस्कस करने, अभी तो नहीं कर सकते, फिर अपन बातें करेंगे है ना, जाने कब आएंगे वो दिन जब हम फेस टू फेस बातें करेंगे, पता नहीं कर भी पाएंगे कि नहीं, उससे पहले कुछ हो भी सकता है। क्वेश्चन नंबर 17, लास्ट क्वेश्चन है और 6 मिनट है मेरे पास, एनी वे कितना खींचेंगे इसको। इन योर व्यू व्हाट मोटिवेट्स यंगस्टर टू टेक अल्कोहल एंड ड्रग्स एंड हाउ कैन दिस बी अवॉइडेड। अल्कोहल एंड ड्रग बहुत सारे कारण है। अब देखो कौन थे वो, शर्लिन चोपड़ा, क्या बोल गई वो आज, ये सब वो फिल्म स्टार की वाइफ्स भी सब लेती हैं। And if you really see, if genuinely these things will be find out, तो पता चलेगा जो टॉप लेवल के ज़्यादातर लोग हैं वो इसमें हैं किसी न किसी तरीके से। One sentence we read that it was used in the religious ceremonies in several part of the world, in our very Rajasthan, द वेस्टर्न राजस्थान, जोधपुर, जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर, दीज आर द एरियाज वेयर पीपल आर यूजिंग मॉर्फिन एज अ रिलीजियस सेरेमनीज एंड वी हैड अ मिनिस्टर नेम्ड एज मिस्टर नटवर सिंह। आदमी का नाम तो सिंह था, मुझे मुझे भी अच्छी थी लेकिन आवाज़ थोड़ी महिलाओं जैसी थी। एंड वन ऑफ हिज रिलीजियस फंक्शन वो अफीम दे रहे थे और वो जो है टीवी पे आ गया, ठीक है। तो ठीक है वो ज़माना अलग था, वहाँ पे तब बड़ी बड़ी बातें नहीं हुई थी, रिपब्लिक टीवी जैसा टीवी नहीं था जो पीछे ही पड़ जाए। तो अभी तो बहुत सारी चीज़ें बाहर आ रही हैं। तो इन योर व्यू व्हाट मोटिवेट द यंगस्टर, तो यंगस्टर्स किस लिए मोटिवेट हो रहे हैं, पहली बात दे आर मिसलेड, ठीक है, कुछ लोग उनको चैलेंज करते हैं, अबे तू क्या लेगा, तेरे बस की बात नहीं है। तीसरा द फ्रेंड सर्कल, ठीक है, विच दे टेक देम एंड इनवेरिएबली नोइंगली और अननोइंगली दे आर इंडल्जेंट टू दैट हैबिट। थर्डली, ठीक है, तो हमने देखा कि कुछ हमारे आइडल्स होते हैं, सम फिल्म स्टार्स और सम क्रिकेट स्पोर्ट्स पर्सन और सम वन एल्स, एंड इफ वी फाइंड देम टेकिंग सम ऑफ द ड्रग्स और एल्कोहल और स्मोकिंग एंड ऑल, देन वी ऑट टू फॉलो देम, ठीक है, नोइंगली अनोइंगली जो भी है, ठीक है। एंड इसके अलावा देर आर सम ड्रग्स विच आर गिवन बाई द डॉक्टर्स इन ऑर्डर टू ट्रीट पर्टिकुलर प्रॉब्लम, बट व्हेन अ पर्सन कम टू नो द अदर इफेक्ट लाइक मॉर्फिन विच इज हैविंग अ इफेक्ट ऑफ पेन किलिंग, एट द सेम टाइम मॉर्फिन इज ऑल्सो गुड सीडेटिव, तो पेन किलिंग का काम खत्म हो गया होगा लेकिन उसको मजा आने लगता है धीरे धीरे, एंड देन ही कंटिन्यू टू टेक दिस टाइप ऑफ थिंग्स,
ठीक है, तो दैट इज वन ऑफ द वन अनदर प्रैक्टिस. तो देर आर नंबर ऑफ रीजंस बिकॉज ऑफ विच द यंगस्टर्स इंडल्ज इन टू दिस टाइप ऑफ हैबिट्स. ठीक है, और फिर गए तो सिंस द यंगस्टर्स आर वेरी यंग एंड धीरे धीरे आवर बॉडीज कैपेसिटी जो है दैट गोज ऑन इंक्रीजेस, तो डोज बढ़ते जाएंगे एंड बाय द टाइम वी विल रीच अप टू दैट एज जब हम रियलाइज करें तब तक बहुत देर हो जाती है. सो दिस वी कम टू द एंड ऑफ द चैप्टर एंड मंडे विल स्टार्ट न्यू चैप्टर. टिल देन गुड डे चिल्ड्रन.